Yes, students, first of all, in this chapter, that is your democracy and why it is important, meaning of democracy that we have discussed. Okay? What is the meaning of democracy? Democracy means the form of government in which rulers are elected by the people. Clear? When I will ask you, Beta, what is the meaning of democracy? So, you should know it means people. Demo means people, cracy, cracia word se bana hai, rule. So, rule of people. How? Because it is a form of government in which people elect their representatives. Okay? How people elect their representatives? By the mechanism of elections using their right to vote. Clear? And our country has a democratic government. Hamari country kya hai? Democratic government. We all have discussed its merits, demerits. Theek hai? To wo bhi main revise karwaungi bachche. But sabse pehle aapko pata hona chahiye ki in the world, maybe many countries, these are democratic. Kehne ko to ye countries kehti hai ki they are democratic. What? Kahin na kahin democratic structure jo hai unki country mein jo hai wo 100% nahi. Clear? No doubt, some of the countries in the world, these countries declare themselves as democratic countries. जब हम world में democratic countries को search करते हैं ना, तो वो countries के name जो है, वो democratic countries के list में ही आते हैं. But somehow these countries are lagging behind. They are not able to set up proper democratic structure. Clear? Why and how? So with the short stories, case studies of different countries, we will be able to know about the conditions and the condition of people also in these countries, how they are facing, and we will compare it side by side with our country also. Hum usko apni country ke saath bhi compare karenge ki whether it is equal, something different, same, or which is best, hai na? India is best or those countries are best. So, ये हम तभी कर सकते हैं when we have the knowledge of these countries. ठीक है? First of all, Pakistan. तो पाकिस्तान की हमने करंट जो कंडीशन की बात करें तो हमें पता है कि पाकिस्तान इज नॉट अ सेकुलर कंट्री. पाकिस्तान इज नॉट अ सेकुलर. सेकुलर मीन्स देयर इज ऑफिशियल रिलीजन दैट इज इस्लाम. When we will compare Pakistan with our country, so our country is secular, and in our country, freedom of religion is given to every citizen. So this is the main difference. Ki Pakistan jo hai, that is not a secular country. And ek humne isme padhna hai ki General Pervez Musharraf ke time period mein Pakistan ki jo story hai, that is given in your book, case study of your chapter, that is related with the Pervez Musharraf. जनरल परवेज मुशर्रफ जिस टाइम पीरियड में पाकिस्तान के मिलिट्री कमांडर थे, जनरल परवेज मुशर्रफ. ठीक है? तो पाकिस्तान में बच्चे मिलिट्री की ना इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा थी. ठीक है? आई एम टॉकिंग अबाउट द टाइम पीरियड ऑफ 1999. इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जब जनरल परवेज मुशर्रफ जो थे वो पाकिस्तान आर्मी के मिलिट्री कमांडर थे. सो एट दैट टाइम he wanted to overthrow democratic government. Military commander the, lekin wo democratic government ko change karke apna rule establish karna chahte the. Aur isliye unhone kya kiya, he led military coup. coup bache ye naya word hai, aapne suna hoga. Waise to nahi suna. coup ka matlab kya hoga? coup. Coup is a kind of revolt. Military revolt. जब आम रिबेलियन होता है ना, मिलिट्री रिवोल्ट करती है, उसको क्या बोलते हैं? coup. तो जनरल परवेज मुशर्रफ ने क्या किया 1999 में, अक्टूबर 99 में, he led military coup and with the support of his army, उसने अपनी आर्मी के सपोर्ट के साथ जो है, he declared a military coup.
एंड ओवरथ्रू एट दैट टाइम डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट. पाकिस्तान में उस टाइम पीरियड में जो डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट थी ना, उसने उसको क्या कर दिया, ओवरथ्रू का मतलब होता है चेंज कर दिया, ठीक है. एंड ही डिक्लेयर हिमसेल्फ एज चीफ एग्जेक्टिव. उसने क्या किया, अपने आप को 1999 में क्या डिक्लेयर कर दिया, चीफ एग्जेक्टिव, यानी कि गवर्नमेंट को खत्म करके मिलिट्री रूल. सेम आपको याद होगा जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन में नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था ना, तो इसने भी ऐसे किया. जनरल परवेज मुशर्रफ ने 1999 अक्टूबर 99 ही लेड मिलिट्री कूप, काइंड ऑफ मिलिट्री रिवोल्ट. और उसका रिजल्ट क्या हुआ, ही डिक्लेयर हिमसेल्फ एज चीफ एग्जेक्टिव ऑफ कंट्री. एंड कुछ देर के बाद उसने क्या किया, अपना डेजिग्नेशन चेंज कर दिया एंड ही बिकेम प्रेसिडेंट. ही बिकेम प्रेसिडेंट. अब आप खुद सोचो, कंट्री में ऑलरेडी जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, उसको चेंज कर दिया गया. और एक मिलिट्री कमांडर यानी कि परवेज मुशर्रफ जो थे, उन्होंने मिलिट्री के सपोर्ट के साथ कंट्री में मिलिट्री कूप जो है वो लीड किया, काइंड ऑफ रिवोल्ट. पहले वो चीफ एग्जेक्टिव बने, बाद में उन्होंने सबसे ऊपर हाईएस्ट पोस्ट जो थी कंट्री की, प्रेसिडेंट, ही डिक्लेयर हिमसेल्फ एज प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री. वो क्या बन गए, कंट्री के प्रेसिडेंट, ठीक है. एंड फिर टाइम पीरियड 2002 में उन्होंने क्या करवाया, अपनी प्रेसिडेंटशिप को आगे कंटिन्यू करने के लिए उसने लोगों से काइंड ऑफ, बच्चे ये जो है ना इलेक्शंस और एक जो मैं आपको टर्म बता रही हूँ ना, इसमें एक डिफरेंस है. क्या डिफरेंस है, रिफ्रेंडम, इसको क्या बोलते हैं, रिफ्रेंडम. रिफ्रेंडम बच्चे क्या होता है, काइंड ऑफ वोट जिसमें लोगों से यस और नो पूछा जाता है, यस और नो. अब परवेज मुशर्रफ ने क्या किया, कंट्री में 2002 में रिफ्रेंडम करवाया. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इलेक्शंस एंड रिफ्रेंडम. इलेक्शंस में क्या होता है, प्रॉपर पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, दे कंटेस्ट इलेक्शंस एंड पीपल दे कास्ट देयर वोट एंड दे इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है. लेकिन रिफ्रेंडम क्या होता है, रिफ्रेंडम इज अ काइंड ऑफ प्रपोजल जिसमें लोगों से येस और नो पूछा जाता है. तो परवेज मुशर्रफ ने जो है वो लोगों से क्या पूछा, दैट शुड ही द प्रेजिडेंटशिप ऑफ परवेज मुशर्रफ बी कॉन्टिन्यू और नॉट. तो आप खुद सोचो कि उस टाइम पीरियड में लोगों ने अगर येस भी किया होगा, ठीक है, या नो भी किया होगा, तो क्या उस टाइम पीरियड में लोगों को फेयर रिजल्ट मिला होगा. हु विल टेल, लोगों का जो भी डिसीजन होगा, सपोज अगर कईयों ने नो भी किया होगा, सपोज 70% लोगों ने नो किया होगा, तो क्या लोगों को फेयर रिजल्ट बताया गया होगा उस टाइम पीरियड में. यस, रेज योर हैंड. रिफ्रेंडम का मतलब मैंने आपको बताया, रिफ्रेंडम का मतलब क्या होता है, लोगों से प्रपोजल लेना, येस और नो, ही शुड ही कॉन्टिन्यू प्रेजिडेंटशिप ऑफ पाकिस्तान और नॉट, ठीक है, लोगों से पूछा गया. और उस टाइम पीरियड में मिलिट्री उसके अंडर थी, तो ऑटोमेटिकली वट एवर द आंसर्स विल बी योर पीपल, चाहे उन्होंने येस कहा हो या नो कहा हो, परवेज मुशर्रफ जो थे उन्होंने क्या किया, डिक्लेयर किया कि येस ही विल कॉन्टिन्यू द प्रेजिडेंट ऑफ द कंट्री फॉर द नेक्स्ट कंजेक्टिव ईयर्स. नेक्स्ट 5 years के लिए उसने क्या ले ली, एक्सटेंशन. एक्सटेंशन का मतलब होता 2002 के बाद एक्सटेंशन, यानी कि ही रिमेन प्रेजिडेंट ऑफ द कंट्री, क्लियर. और इसके बाद उन्होंने क्या किया, जब वो कंट्री के प्रेजिडेंट 2002 के बाद, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया, लीगल फ्रेमवर्क, कॉन्स्टिट्यूशन का लीगल फ्रेमवर्क जो था वो टोटली चेंज कर दिया, ठीक है. इंटरफेरेंस ऑफ आर्मी, नो डाउट वो प्रेजिडेंट थे, उन्होंने कहा कि मैंने तो लोगों से येस और नो लिए, तो वट एवर द डिसीजन ऑफ पीपल, जो भी लोगों का डिसीजन था, तो उसने क्या किया, परवेज मुशर्रफ ने उसको अपनी तरफ से मोल्ड करके लोगों को ये कहा कि लोगों ने ये कहा है, यस हिज प्रेसिडेंट शुड बी कंटिन्यू. अब लोगों का रिजल्ट यस था या नो था, तो ऑटोमेटिकली आप खुद ही समझो कि है ना, कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो रियल जो पब्लिक ओपिनियन थी वो लोगों के सामने नहीं आई, एंड उसने एक्सटेंशन ले ली. और 2002 के बाद प्रेसिडेंट बनते ही उसने क्या किया, ही चेंज द, ही अमेंडेड द कॉन्स्टिट्यूशन. एंड इंटरफेरेंस ऑफ आर्मी, उसने क्या किया, जितने भी कैबिनेट मेंबर्स या मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, ठीक है, आर्मी मेंबर्स जो हैं
उनको प्रॉपर सुपरवाइज करेंगे। यानी कि उसने क्या किया, आर्मी को पार्लियामेंट के साथ जो है कनेक्ट कर दिया और मीडिया प्रेस जो है वो कंट्रोल किया। ऑलरेडी कंट्री में सेकुलरिज्म तो था ही नहीं, ठीक है, और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं थी, रिलीजियस जो है वो इंटॉलरेंस, तो दीज वर द प्रॉब्लम्स इन द पाकिस्तान। वी कैन से दैट नो डाउट पाकिस्तान अपने आप को डेमोक्रेटिक कंट्री कहता है, वट वी कॉन्ट से पाकिस्तान एज अ फुली डेमोक्रेटिक कंट्री। क्लियर? सो दीज आर द रीजन्स कि हम पाकिस्तान को फुली डेमोक्रेटिक कंट्री इसलिए नहीं कहते हैं कि वहाँ पे बहुत से ऐसे फीचर्स हैं जो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर जो है वो अडॉप्ट नहीं कर पाए। ठीक है, कहने को तो उन्होंने कहा कि उन्होंने लोगों से येस और नो लिया है, प्रपोजल लिया है, बट इट वॉज नॉट श्योर, इट वॉज नॉट फेयर, है ना। उस टाइम पीरियड में ये फेयर नहीं था, क्योंकि उस टाइम पीरियड में ऑल द मिलिट्री एंड ऑल द पुलिस एंड मीडिया वॉज अंडर द कंट्रोल ऑफ परवेज मुशर्रफ। ठीक है, तो इस तरह से पाकिस्तान जो कंट्री है, ये कंट्री कहने को तो डेमोक्रेटिक है, बट 100% डेमोक्रेटिक जो है कंडीशंस होती हैं उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाती। ठीक है, तो पाकिस्तान के बारे में हमने केस स्टडी पढ़ी है। अब नेक्स्ट हम पढ़ते हैं, एनी डाउट बेटा, एनी डाउट रिगार्डिंग पाकिस्तान स्टोरी? एनी डाउट बेटा? ओके, नेक्स्ट इज अबाउट चाइना। अब हम नेक्स्ट कंडीशन, पॉलिटिकल कंडीशन पढ़ते हैं चाइना के बारे में। चाइना एक ऐसी कंट्री है बच्चे जहां पर कम्युनिज्म को बहुत ज्यादा प्रमोट किया गया, और ये आपने रशियन रेवोल्यूशन में बहुत अच्छी तरह से पढ़ा, जहां पे मेनली जो रिसोर्सेज होते हैं, ठीक है, दीज आर अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, कम्युनिज्म है चाइना में। ठीक है, नेक्स्ट इलेक्शंस जो होते हैं 5 years, जैसे सेम ये हमारी कंट्री की तरह 5 years टर्म ऑफ जो इलेक्शंस की टर्म है, मेनली जो है जितने भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी टर्म कितनी होती है, 5 years। ठीक है, और यहाँ की पार्लियामेंट, हमारी जैसे पार्लियामेंट क्या है, लोकसभा राज्यसभा, तो इनकी पार्लियामेंट क्या है, NPC, नेशनल पीपल कांग्रेस। ये कांग्रेस पार्टी अपनी कंट्री से कंफ्यूज मत करना, तो ये कांग्रेस, कांग्रेस का वैसे ही मतलब पता क्या होता है, एसोसिएशन। तो NPC इज द पार्लियामेंट ऑफ चाइना। ठीक है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम क्या है, जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट यानी कि जो नेशनल पीपल, जो कांग्रेस है उसके पार्लियामेंट है, इलेक्टेड बाय आर्मी, सम मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय आर्मी, कुछ मेंबर्स को आर्मी अपॉइंट करती है। तो आप खुद सोचो कि आर्मी का यहाँ पे होल्ड है, ठीक है, और एक MP यानी कि नेशनल पीपल कांग्रेस का मेंबर बनने के लिए उस मेंबर को किसकी परमिशन लेनी पड़ती है, कम्युनिस्ट पार्टी। यानी कि आप खुद सोचो कि चाइना में सिर्फ एक ही पार्टी है जिसका बहुत ज्यादा होल्ड है, और उस पार्टी का नाम क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी। यानी कि अगर किसी भी पर्सन ने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि नेशनल पीपल कांग्रेस के मेंबर्स जो है बनने के लिए इलेक्शन में कंटेस्ट करना है, दैट पर्सन हैज टू टेक परमिशन फ्रॉम कम्युनिस्ट पार्टी। ठीक है, अगर कम्युनिस्ट पार्टी उस पर्सन को कैपेबल समझेगी तो ही वो पर्सन MP बन सकता है, अदरवाइज नहीं। तो ये भी रॉन्ग है ना, एक पार्टी का इतना होल्ड है, आर्मी का कितना होल्ड है। ठीक है, और इसलिए हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो हमेशा एक ही पार्टी की बनती है। ऑब्वियसली कौन सी पार्टी होगी जब उस पार्टी का इतना होल्ड है, तो इट मींस चाइना जो है दैट इज वन पार्टी नेशन। अब आप खुद सोचो, इलेक्शंस होते हैं 5 years, और हर बार इलेक्शंस में लीडर्स चेंज हो जाते हैं लेकिन पार्टी सेम ही रहती है। इसका यह भी मतलब नहीं है कि चाइना में सिर्फ एक ही पार्टी है, मैनी स्मॉल पार्टीज आर देयर,
स्मॉल पार्टीज आर आल्सो देयर, बट उनकी प्रॉपर जो है कोई रिकॉग्निशन नहीं है, क्योंकि होल्ड जो है मेजॉरिटी जो है वो किसकी है, कम्युनिस्ट पार्टी। अदर पार्टीज आर देयर, वी कांट से कि वहां पे सिर्फ एक ही पार्टी है। अदर पार्टीज आर देयर, स्मॉल पार्टीज आर देयर, बट दीज पार्टीज नेवर मैनेज टू विन द इलेक्शंस, एंड दीज पार्टीज एक्टिविटीज आर कंट्रोल्ड बाय कम्युनिस्ट पार्टी। यानी कि इस पार्टी की ऑपोजिशन, सपोज अगर ये ऑपोजिशन में आ भी जाती है ना, तो इनकी एक्टिविटीज को प्रॉपरली कौन कंट्रोल करती है, कम्युनिस्ट पार्टी। इनकी एक्टिविटीज को कंट्रोल करती है, इसका मतलब जो है ऑपोजिशन इज नॉट फ्री, ऑपोजिशन फ्री नहीं है, पीपल दे आर नॉट फ्री टू टॉक अगेंस्ट और टू अपोज अगेंस्ट कम्युनिस्ट पार्टी। सो दिस इज द रीजन why we can say that no doubt China जो है वो democratic countries की list में आता है, but the structure is totally different from our country. Our country has a multi-party system, but China is called one party nation. It doesn't mean ki only one party, no doubt small parties can be there, but always one party means communist party able to win the elections. Next is to become the member of parliament in NPC, person has to take permission from Communist Party. Some members are elected by army, and press, media, and all the different kind of forces, or security forces, or armies. These are controlled by automatically party bhi control karti hai. Aur jo ruler banenge, to automatically wo is party se hi honge. To aapko socho ki is party ka kitna hold. Chinese Communist Party. Kaun si party hai? Chinese कम्युनिस्ट पार्टी। क्लियर? इट इज क्लियर बेटा? एनी डाउट? एनी डाउट? यस, एनी डाउट बेटा रिगार्डिंग दिस? फर्स्ट वी हैव डिस्कस अबाउट द स्टोरी ऑफ पाकिस्तान, देन वी हैव डिस्कस अबाउट द कंडीशन ऑफ चाइना। एनी डाउट? Yes, Tipiksha, Anji. Keep a mic on, beta. Anji. Ma'am, side please, ma'am. Any doubt, beta? No, ma'am. Thank you. Any other doubt to anyone? Okay, once again. CCP, Chinese Communist Party. Communism in the China. इलेक्शंस होते हैं, बट 5 years के बाद रिप्रेजेंटेटिव चेंज हो जाते हैं, पार्टी सेम रहती है ना। ऑल अदर देन दिस स्मॉल पार्टीज आर देयर, बट दे नेवर विन मैनेज टू विन द इलेक्शंस। इट मींस आप खुद सोचो कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जो है इलेक्शंस में, अगर सपोज लोग इन पार्टीज को वोट देते भी होंगे, तो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर्स दे कैन चेंज द वोटिंग क्राइटेरिया, या वोटिंग को चेंज भी कर सकते, अनफेयर। इसका मतलब क्या है? मे बी इलेक्शन जो है यहाँ पे अनफेयर नहीं होते, रिजल्ट हमेशा ही कम्युनिस्ट पार्टी की फेवर में डिक्लेयर होता है, और हमेशा इसी पार्टी की गवर्नमेंट बनती है ना। इसका मतलब क्या है कि इलेक्शंस करवाए जाते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स रखे जाते हैं, लेकिन हमेशा एक ही पार्टी जीतती। मे बी रीजन हो सकता है अनफेयर प्रैक्टिसेस, इलेक्शन जो है वो 100% डेमोक्रेटिक नहीं होगा। कहने को चाइना जो है लिस्ट जो है, चाइना डेमोक्रेटिक कंट्रीज की लिस्ट में ही आता है, ठीक है। हम इसको नॉन डेमोक्रेटिक नहीं कहते, कहने को ये डेमोक्रेटिक कंट्रीज की लिस्ट में ही आता है। व्हाट सम ऑफ द कंडीशंस आर नॉट सेटिस्फाइड, है ना। फिर थर्ड हम पढ़ते हैं मैक्सिको। नेक्स्ट इज मैक्सिको। How case study of Mexico is different from India? कैसे ये different है? Mexico got independence in 1930. India got independence in 1947. यानी कि Mexico India से पहले ही independent हो गई थी country, है ना? Then इसमें सबसे ज़्यादा problem क्या है कि Mexico भी एक ऐसी one party nation है, और different क्या है इसमें elections की term जितनी जो है वो क्या है, 6 years याद रखना बच्चे,
मैक्सिको एक ऐसी कंट्री है जहां पर जो रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया जाता है उनकी जो टर्म है वो कितनी होती है, 6 years. ठीक है, प्रेसिडेंट के जो इलेक्शंस होते हैं ना, प्रेसिडेंट के इलेक्शंस जो हैं उनकी टर्म, हम प्रेसिडेंट की मेन बात कर रहे हैं, तो प्रेसिडेंट की जो टर्म है वो कितनी होती है, 6 years. ठीक है, और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट और आपने क्या बात रखना है कि सिर्फ एक ही पार्टी है PRI, सेम चाइना की तरह, हमेशा PRI का रिप्रेजेंटेटिव ही प्रेसिडेंट बनता है. बाकी पार्टीज भी हैं, स्मॉल पार्टीज आर देयर, बट प्रेसिडेंट जो है वो हमेशा PRI से ही होते हैं. यानी कि लोग जिसको भी वोट करें, इलेक्शन जो है वो हमेशा PRI जो है पार्टी, उसके कैंडिडेट ही प्रेसिडेंट बनते हैं. ठीक है, और इसकी आपने फुल फॉर्म ऐसे शुरू करनी है, PRI है ना, तो इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, यहां से शुरू करोगे. इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, ये है मैक्सिको की इंपॉर्टेंट पार्टी, जिसमें हमेशा इसी पार्टी से ही प्रेसिडेंट जो है वो बनते हैं. उनकी टर्म कितनी होती है, 6 years. लेकिन प्रॉब्लम और क्या है यहाँ पे, नो डाउट स्मॉल पार्टीज आर देयर, स्मॉल पार्टीज आर देयर, बट इलेक्शंस ऑलवेज विन बाय PRI, और इलेक्शन जीतने के ये पार्टी जो है वो डर्टी ट्रिक्स प्ले करती. डर्टी ट्रिक्स का मतलब अनफेयर, मींस अनफेयर, मींस अनफेयर मींस का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है, गवर्नमेंट ऑफिशियल जो लोग गवर्नमेंट जॉब करते हैं, टीचर्स और भी जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं, सपोज गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव जो हैं, दे हैड टू अटेंड पार्टी मीटिंग्स. यानी कि उनको पार्टी की मीटिंग्स अटेंड करनी पड़ती, कंपल्सरी है. एंड टीचर्स जो हैं, दे कंपेल देयर, यू कैन से एनवायरनमेंट या जो भी उनके नेबर्स होते हैं, टू वोट फॉर PRI. गवर्नमेंट ऑफिशियल्स कंपेल टू वोट फॉर PRI. एंड अनफेयर का मतलब क्या होता है, कई बार इलेक्शंस के टाइम पीरियड में हरासमेंट, हरासमेंट का मतलब क्या होता है कि लोगों के जो वोटिंग बूथ होते हैं ना उनको चेंज कर दिया जाता है. तो जहां पे इन एरियाज में इनको लगता है कि यहाँ पे PRI जो है वो पॉपुलर नहीं है, तो उन एरियाज में ये क्या करते हैं, बूथ एंड टाइम पे बूथ ही चेंज कर देते हैं. लोगों को वोटिंग के लिए पता ही नहीं होता कि उन्हें कहाँ पे जाना है, हरासमेंट होती है. और कई बार जिन लोगों को उन्होंने वोट डाला होता है वो रिजल्ट उनके सामने नहीं आता. इसको बोलते हैं डर्टी ट्रिक्स, अनफेयर प्रैक्टिसेस. और यही नहीं, यहां पर भी सेम वही है, मीडिया प्रेस जो है वो इस PRI के अंडर, मीडिया कभी भी PRI के अगेंस्ट जो है वो न्यूज किसी भी तरह से डिबेट और डिस्कशन नहीं करते. ठीक है, ऑपोजिशन पार्टी को तो राइट ही नहीं है पार्टी को अपोज करने, लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि मैक्सिको जो है, मैक्सिको अपने आप को डेमोक्रेटिक कंट्रीज की लिस्ट में रखती है क्योंकि वहां पर इलेक्शंस होते हैं. वो कहते हैं कि हमारी कंट्री में इलेक्शंस होते हैं, प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड बाय द पीपल. ऑब्वियसली चलो टर्म 5 है 6 है वो तो हो सकती है, लेकिन इलेक्शंस ऑलवेज विन बाय PRI. हमेशा इलेक्शन जो है वो PRI ही जीतती है. ठीक है, इलेक्शंस में और भी पार्टीज होती हैं, स्मॉल पार्टीज आर देयर, नेवर एबल टू विन द इलेक्शंस. और पार्टी मीटिंग्स होती हैं, उसमें टीचर्स, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं उनको अटेंड करना कंपलसरी होता है, ताकि वो अपने आसपास जो नेबरहुड है उनको कंपेल करें टू वोट फॉर PRI. ठीक है, एंड मीडिया जो है वो कभी भी PRI के अगेंस्ट न्यूज किसी भी तरह से न्यूज टेलीकास्ट नहीं करते, ना न्यूज़पेपर में. तो आप खुद सोचो कि एक ऐसी पार्टी, कहने को इलेक्शंस भी होते हैं, पार्टी भी है, रिप्रेजेंटेटिव चेंज भी होता है ना. सपोज अगर मैं आपको डेमोक्रेसी के रूल बताऊं ना, आपको कि मैम सब कुछ इंप्लाई हो रहा है. नंबर वन, डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, रूल ऑफ पीपल, रिप्रेजेंटेटिव्स आर इलेक्टेड बाय द पीपल, तो यहाँ पे भी सेम है. ठीक है, नंबर टू, दैट इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव मेक लॉज फॉर द पीपल. ठीक है, एंड इफ द पीपल डोंट लाइक दे कैन चेंज. तो यहाँ पे क्या हो सकता है कि अगर प्रेजिडेंट जो है वो उनके लिए प्रॉपर
पॉलिसीज नहीं बनाते तो पीपल कैन चेंज, लेकिन हमेशा याद रखो पार्टी सेम रहती है ना, पार्टी सेम रहती है. तो दिस इज द रीजन व्हाई मैक्सिको कांट बी कॉल्ड 100% डेमोक्रेटिक, या डेमोक्रेटिक की सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई नहीं करता, बट स्टिल फिर भी हम कहते हैं कि मैक्सिको जो है वो डेमोक्रेटिक कंट्रीज की लिस्ट में है. तो ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं जो कहने को डेमोक्रेटिक कंट्रीज की लिस्ट में है, बट स्टिल दीज कंट्रीज आर नॉट सेटिंग और नॉट एस्टेब्लिशिंग प्रॉपर डेमोक्रेटिक सिस्टम इन देयर कंट्रीज. द रीजन बिकॉज इन देयर कंट्रीज मे बी वन पार्टी सिस्टम इज देयर, मे बी अनफेयर मीन्स दे आर अडॉप्टिंग, मे बी पुलिस मीडिया एंड न्यूज पेपर प्रिंट मीडिया इज अंडर देयर कंट्रोल, वो उनके कंट्रोल में है, एंड मे बी स्मॉल पार्टीज लीडर्स दे आर नॉट वेरी इफेक्टिव, वो बहुत इफेक्टिव नहीं है कि वो इनको कम्पीट कर सकें. और सब कुछ छोड़कर भी अगर देखा जाए लोग अगर इनको ना भी वोट करें इनको वोट करें, फेयर इलेक्शंस नहीं है. ठीक है, यहाँ पर इलेक्शंस आर अनफेयर. अनफेयर का मतलब है कि लोगों का जो भी डिसीजन है ठीक है वो चेंज हो जाता है एंड टाइम, तो फायदा ही क्या. लोगों ने अगर इनको वोट नहीं किया, अगर इनको वोट किया है लेकिन रिजल्ट जो है वो ऑटोमेटिकली वो अपने जो रिप्रेजेंटेटिव है उनको ही जिता देंगे, तो इसका मतलब क्या है कि मैकेनिज्म को प्रॉपरली जो है वो डेमोक्रेटिक वे से फॉलो नहीं किया गया. रीजन क्या, जो भी पार्टी आएगी वो कॉन्स्टिट्यूशन में अपने अकॉर्डिंग चेंज कर देगी. यानी कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं लिखा गया होगा कि पार्टीज जो हैं वो सेम नहीं होनी चाहिए, पार्टी चेंज हो जाए तो ये कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो अपने अकॉर्डिंग अमेंड कर देते हैं. इसीलिए इन कंट्रीज में डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर जो है वो पूरी तरह से फॉलो नहीं किया जाता. ठीक है,